लेबर ट्रैक्टर फार्म प्रख्यात पावर मैक्स रेडी कराया है। कालो लड़ने के लिए जब है फिर ट्राई लेंगे ये कर रहा है 18-20 फील्डिंग की। देखते हैं क्या ही परफॉर्मेंस रहेगी। पूरी खोल दे पूरी। तीसरा ला दिया आएगा। कौन हम डायरेक्ट भाई देखियो बताइए बत्तीस चल रहा आएगा। तीसरा गेयर है। चलो बाहर ट्रैक्टर पे दिए लोड दमान है। तीसरे गेयर में बड़ा गेयर भी तो पता होगा भाई। यो देखो बैटरी पावर थोड़ी बताइए रे। दूर खा रहा थी। बस ये रिप्या तो लगे थे तो देख चलू जगह कौन से गेर बता घोड़े में खान सही डाला है। क्या कार पे पकड़े 25 पकड़ा है। ले भाई देख लो ये घोड़े में आ जाएगा तीसरे में ना चल भाई सांड में चल सका है।
और रोई पूरी बैठा है। ले भाई सड़क नहीं चलता उसे आठ पर ड्राइवर चेंज हो गया चेक करके देखना है। वो बात है भाई उधर तीसरे में ला दिया। बाय उड़ मगर छाता नहीं डॉक्टर में पूरा बात है। ट्रैक्टर में पूरी जान होगी भाई।